सभी को राधे राधे, जय श्री राम, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी लोग? होप करता हूँ अच्छे ही होंगे सभी। तो आज हम जा रहे हैं छोटी सी राइड पे। छोटी सी क्या, बड़ी टाइम एक बहुत लंबी राइड की है मैंने। जाने के एटलीस्ट 40 किलोमीटर जाने के हो रहे हैं। आना जाना 80+ किलोमीटर्स हो रहा है। तो आज जा रहे हैं कुछ सुपर बाइक्स को देखने। जैसे कि जा रहे हैं, मुझे सारे पैराडाइज में ज़रूर मिलेंगे कि पैराडाइज के लिए जा रहे हैं मुझे। वैसे मैंने आज राइड जो स्टार्ट की है वो करीबन 4:30 बजे घर से स्टार्ट की है। रास्ता ऐसा था, दिल्ली का रास्ता तो आपको पता ही है कैसा होता है। रात को एकदम सुनसान था, बट अभी सावन चल रहे हैं तो थोड़े से पब्लिक का आवन जावन लगा रहा था, तो इसलिए थोड़ा सा पहली बार मैंने वैसे राइड की है सुबह 4:30 बजे की। वरना मैं ज़्यादातर 6 बजे निकलता हूँ। इतनी लंबी राइड की भी नहीं है दिल्ली में कभी। आज के ब्लॉग में इतना मज़ा आने वाला है, बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा ब्लॉग देखना। एक से एक सुपर बाइक दिखाऊंगा आज आपको, तो देखते हैं क्या मज़े आने वाले हैं। बने रहिएगा ब्लॉग में। देखा ही होगा, जैसे कि अगर बाइक सुपर बाइक का टनल में से निकलता है ऐसे टनल में से, तो रैप करते हैं। रैप में क्योंकि एक्रा, एरो, SP जितने भी एग्जॉस्ट लगे होते हैं सुपर बाइक्स के, वो ऐसी आवाज़ करते हैं, क्या दिल को सुकून मिलता है। हाँ, शायद वो सब दिखे हमें, तो बने रहिएगा पूरे ब्लॉग में। ये रोड कितनी अच्छी लग रही है। ये डर्ट बाइक जा रही है हाईलैक्स पे। ये रोड देखो, ऐसा लग रहा है पहाड़ों में। अच्छा हाँ, थोड़े से मैंने सुना है फरीदाबाद में पहाड़ होते हैं। ऐसा लग रहा है कि पहाड़ों में राइड कर रहा हूँ। क्या वाइब आ रही है सुबह सुबह की, इतनी अच्छी हवा, सामने लग रहे पहाड़ ही पहाड़ है। बगल से सुपर बाइक सुई सुई करके जा रही हैं। तो ये कुछ कावड़िए जा रहे हैं। हर हर महादेव, हर महादेव। अब बाइक्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगी। ये जैसे कि 300 जा रही है। कितनी ऊंचाई है, एकदम स्ट्रेट है, अपहिल है एकदम। देखना, कोई नहीं, पहाड़ों में जाना है। अब यही एक वो रह गया है, यहाँ से फरीदाबाद 21 किलोमीटर रह गया है, बट फरीदाबाद नहीं जाना है। हमारी जो डेस्टिनेशन है वो 5.6 किलोमीटर्स रह गई है। चलो, ये वाला थोड़ा छोटा था, बट पीछे वाला जो था ना अपहिल, बहुत हाई था वो, लाइक पहाड़ों वाले था। हाँ, ऐसा लग तो रहा है पहाड़ों में आएगी। डाउनहिल कितना अच्छा है। इसमें हमें कम से कम 50 स्पीड टच करनी है। 50 स्पीड तो टच करनी है हमने इस वाले डाउनहिल में। अभी आगे अपहिल भी है, लेट्स सी 50 टच कर पाते हैं नहीं। 49। ये देखना डाउन कितना चढ़ा के लाया हूँ, और भी इतना और बाकी है। सुपर बाइक्स जा रही हैं, काफ़ी मज़ा आ रहा है। जावा थी, ये कोई आ रही है। तो कैसा लगा आप लोगों को? ये पूरा मेरे कान गूंज रहे हैं। कॉन्टिनेंटल GT 650 क्या वाइब दे रही थी। ये सामने पहाड़ी पहाड़ दिख रहे हैं मुझे तो। ये भैया ऐसे क्यों जा रहे हैं? वैसे ये वाला ब्लॉग ना हमारे ऑफिस में एक भाई हैं, सुनील भाई, उनको बड़ा पसंद आने वाला है, क्योंकि उनकी ड्रीम बाइक जो है वो कॉन्टिनेंटल GT 650 है। इतनी सारी निकली है भाई, उनको मज़ा आ जाएगा। तो लो जी, हम पहुंच गए हैं राइडर्स पैराडाइज कैफे। कुछ बाइक्स खड़ी हैं, कुछ आ रही होंगी। अभी यहाँ पे सुपर बाइक्स तो मुझे एक ही दिख रही है। एक वहाँ पे 300 खड़ी है, वो स्पोर्ट्स बाइक कैटेगरी में आती है इसमें। ये अपनी साइकिल। अभी और भी आ रहे हैं, अपने दोस्त भी आएंगे, तब दिखाते हैं। हाँ भाई, चल बढ़िया। तुम अभी भी पहुँचे? जस्ट थोड़ी देर पहुँचे। तो भाई आगे अपने सारे दोस्त। वाइफ चेक करो भाई, 300। अदर्स डेज में ये रोड बड़ी शांत रहती है, और संडे के सुबह क्या वाइब आती है। ऐसा लग रहा है सामने पहाड़ी पहाड़ है।
तो ये खड़ी है अपनी साइकिल और ये अभिषेक भाई की RC 390 और यहाँ पे बहुत सारी बाइक्स आ रखी हैं इस वक्त, जैसे कि R15 ड्यूक 200, R15 KTM RC 390 एंड ये आपकी CBR 650R एंड ये भी R15 है। और ये है इंडिया की मोस्ट लोडेड RR 310, अपाची RR 310 मोस्ट लोडेड इंडिया की, एंड ये ड्यूक है। तो ये SC प्रोजेक्ट लगा हुआ है इसमें, अपनी ZX 10R है ये भाई क्या। तो यहाँ ना एक R15 खड़ी हुई है, कहना गलत होगा इसको R15, इसमें भाई ने जिस तरह मॉडिफाई करवा रखा है एक्रापोविक का एग्जॉस्ट, BMW की पूरी पेयरिंग लगवा रखी है, किट लगा रखी है पूरी, बट है ये R15, इसको मुश्किल है। तो एक बाइक ये खड़ी यहाँ पे मिस्टर स्ट्रीट 77776 स्ट्रीट ट्रिपल ये है अपनी ट्राइम्फ की, उसमें लगा SC प्रोजेक्ट। तो अब हम थ्रोटल शॉटल कैफ़े आए हैं, यहाँ पे खड़ी है GS PUBG की H2, क्या दिख रही है, Xenoso ZX ZX S1000 RR खड़ी है, ये रही GS PUBG की H2। Wow! Beautiful! GS PUBG की ये है H2 ZX स्टार, क्या डिटेलिंग है। ये अपने पाजी हैं। बहुत लाउड सी भाई। सत श्री अकाल पाजी। सत श्री अकाल, कैसे हैं आप? बढ़िया सर, आप बताइए कैसे ठीक है, बढ़िया। टाइम पास हो रहा है? टाइम पास तो अभी होगा, 36 किलोमीटर इससे जाना है। अरे भाई क्या बात कर रहे हो, नोएडा से आए हो ना। हिम्मत है, सैल्यूट है। और भाई अपना ख्याल रखो, गर्मी बहुत है, हमारे को बाइक में ही गर्मी लग रही है, खड़े होते ही गर्मी लग रही है, बहुत देखिए, तो आप थोड़ा अपना ध्यान रखो भाई। बवाल चीज है बे, साला सिस्टम मिल जाता है। पाजी एक बार और। भाई अपनी बाइक तो जहर लग रही है।